હા તો મિત્રો આ વ્યક્તિને કદાચ તમે ઓળખતા જ હશો આ વ્યક્તિનું નામ છે અભિષેક ઠાકુર આ વ્યક્તિ કટર હિન્દુ છે અને હંમેશા માટે હિન્દુત્વ સનાતન ધર્મ અને ગૌસેવા કરે આ મિત્રો એમની ઇન્સ્ટાગ્રામ આઈડી છે જેમાં કે છે છે મિત્રો એમની આખી ટીમ પાંચ જણાની જે હિન્દુત્વ માટે અને સનાતન ધર્મ માટે કાર્ય કરે છે હા તો મિત્રો કાલ સાંજે આ ચાર જણા કાર લઈને જતા હતા ત્યાં મિત્રો એક બાઇક આવી અને એમાં બે જણા હતા અને તેમણે અંધાધૂન ફાયરિંગ કર્યું તેમની ઉપર અને મિત્રો એમને હાથમાં ઈજાઓ થઈ અને ભગવાન રામની કૃપાથી બચી ગયા વાત સબસે देख लो आज क्या हुआ है एक भाई एक ये देखो दो देखो, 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 देखो। तीन ये देखो तीन भाई और ये हाथ में चोट आई है और आप चीज चीज देख देख लो लो इधर से कह रहे जो भी था भोसड़ियों को सामने आना चाहिए था ठीक है सामने से बाहर करते हैं तो जवाब देते हैं हम क्या चीज है शीशे पे मारा सबसे पहले जैसे शीशा टूटा गाड़ी पे अंदा धुंद फायरिंग शुरू कर दी तुम सोच रहे हो डर जाएंगे डब जाएंगे तो डरने दबने वाले नहीं है लेकिन अगर मर्द के बच्चे होते तो सामने से सामने आकर लड़के, लड़के, सा गोली चलाना मुंह पर डरने वाले न दबने वाले तुम जाएंगे दिखाना तो तुम लोग हमें असलियत होती क्या है देखो सभी भाइयों को जय श्री राम जय को माता की आपका भाई अभिषेक ठाकुर मेरे साथ शिवम प्रताप सिंह और मोहन और साथ में मेरे छोटा भाई मधुकर था हम दिल्ली से चल के अपने भाई युद्धी राणा भाई से मिलने के लिए की तरफ जा रहे थे जिसमें मसूरी के रास्ते जब हम निकले तो एक रास्ते में नहर का रास्ता पड़ता है जिसको दहरे की रोड कहा जाता है कि के के लिए लिए रास्ता होते हुए के लिए निकलता है हम उस रास्ते पे वहाँ पर पर पहुंचते वहां बाइक सवार दो लोग आते हैं जिसमें से पीछे वाले ने मुंह ढक रखा होता है आगे वाले ने हेलमेट लगा रखा होता है और आकर के हमारे शीशे पे सबसे पहले हमला करते हैं उसके बाद अंधाधुंध ताबड़तोड़ तरीके से फायरिंग करनी शुरू कर देते प्रभु श्री राम जी की कृपा होती है कि हम बाल बाल बच गए क्योंकि उनका पूरा प्रयास था कि हमें मार दिया जाए लेकिन प्रभु श्री राम की इच्छा थी भाइयों का प्यार था आप सबका प्यार था आशीर्वाद था कि हम कैसे न कैसे करके बच गए आज मैं यही कहना चाहता हूं आप पिछले 20-25 दिन से देख रहे होंगे एक महीने से कि मेरे खिलाफ एक ट्रेंड चलाया जा रहा था कि सरतन से जुदा कर देंगे तो जितने भी इस देश के अंदर हिंदुत्ववादी लोग काम कर रहे हैं मैं सबसे यही बात कहना चाहूंगा कि अगर आप हिंदुत्व के लिए काम कर रहे रहे हो हो आवाज उठा तो अपनी सुरक्षा का भी बहुत ध्यान रखो क्योंकि ऐसे ऐसे भी लोग समाज के अंदर है जो आपको टारगेट करने का काम करेंगे और आपको जान से मारने का प्रयास करेंगे हाँ मित्र आप भाई चार पांच वर्ष हिंदुत्व वो काम करना विधर्मी दुश्मन है हाँ तो आ काम कोई विधर्मी नुज हो सके मित्रों पर खबर पड़े जो तुम हिन्दुत्व आगे आशो तो एकता राखज